और ये अनंत काल बुलावा है. It is not for a few months. और ये केवल कुछ महीनों के लिए नहीं. Now some of the people thought it's only for a few months. They stop after a few months. और बहुत से लोगों ने सोचा कि ये कुछ महीनों के लिए है. But those who have known and understood that this call is an eternal call, they live all eternity with God. Praise God. वो जो कि इसको समझते हैं कि ये परमेश्वर का बुलावा अनंत काल है, वो परमेश्वर के साथ अनंत काल तक रहते हैं. You know, this call of God towards you and me is an eternal call. और ये परमेश्वर का बुलावा जो आप और मेरे लिए है, ये अनंत काल है. When I pray, I always pray like this. और जब मैं प्रार्थना करता हूँ तो इस प्रकार से. You know, Lord, when I came to Delhi, I was a stranger. और जब मैं इस दिल्ली में आया तो मैं एक अजनबी था. Somewhere in Palam. और कहीं पालम में था. I never met anyone of you. और आप में से किसी से मैंने. You are also a stranger. और आप भी मेरे लिए अजनबी. Covering up yourself with a veil. और आप सब अपने आप. Moved among your own friends and relatives. और अपने ही मित्रों और अपने दोस्तों के अंदर थे. Moved in our own ways. और अपने ही मार्ग में चल रहे थे. But somehow. और लेकिन किसी रीति. In his own good time, as sister was singing. और जैसे कि बहन ने आज गाया कि अपने उसके ठीक समय के. In his own time. अपने उस समय के अनुसार. God began to pull strings, isn't it? और परमेश्वर उन धागों को खींचने लगा. God began to bring here and from there. और परमेश्वर इधर उधर से लोगों को एकत्रित करने लगा. Brought us into one place. और उसने हमको एक. Let me ask you one question. और एक प्रश्न मैं. Are you here because of your initiation? और क्या अपनी पहल के अनुसार आप यहाँ पर हैं? What is your answer? आपका प्रश्न क्या है? I believe with all my heart. और मैं अपने पूरे हृदय से. That I am here in the body of Christ because of Him. और मैं उसी के कारण से प्रभु की इस देह में मौजूद हूं. Left unto my own natural, I will run my Kerala Express back to Trichur. और अगर मैं अपने प्राकृतिक स्वभाव के ऊपर निर्भर रहूं तो मैं केरला एक्सप्रेस पकड़ के त्रिचूर भाग जाऊंगा. But I know that God has brought me with a purpose to this place. और लेकिन मैं जानता हूं कि परमेश्वर ने एक योजना के अनुसार. Your faces were strange to me. और आपके चेहरे मेरे लिए अजनबी. And my face was very bad to you. और मेरा भी चेहरा आपके. But we know in the course of time. और लेकिन समय के. God began to perform something in our midst. और परमेश्वर ने हमारे बीच में कुछ कार्य करना शुरू किया. And I believe it is God who initiated this. It is God who brought us together in this form in this place. और मेरा पूरा विश्वास है कि ये परमेश्वर ही है जिसने इस काम को आरंभ किया और परमेश्वर की योजना के अनुसार ही उसने हमको यहाँ. Can you say amen to that? Amen. If you are doubtful, please don't say amen. Praise God. The scripture says, you know, we were aliens and strangers, foreigners. और वचन कहता है कि हम विदेशी थे और अजनबी थे. But in God's mercy, और लेकिन परमेश्वर की दया के कारण, God brought us together. परमेश्वर ने हमको एकत्रित किया. You know, this initiation has been His. और ये उसी का योजना और काम. It has not been in your will or my will. और ये आप और मेरी इच्छा के अनुसार नहीं. God has brought it forth. और परमेश्वर ने ही इसको पूरा किया है. Now let me ask you one thing. और एक चीज मैं पूछना. If God has brought it forth, अगर परमेश्वर ने इसको किया है, do you have an authority to do what you want to do? तो क्या आपके पास ऐसा अधिकार है जो आप करना चाहें कर सकेंगे? Yes, no. No, praise God. We cannot do that which we want to do. और जो हम करना चाहें वो हम नहीं कर सकते. So I want to remind us this morning. और इसलिए मैं आज सुबह याद दिलाना. It is not in our will. और ये हमारी इच्छा के अनुसार. But in His own will. और ये. In His own will. और लेकिन अब उसकी अपनी इच्छा के अनुसार. And in His own plan. और उसकी योजना के God अनुसार. God has gathered us together. परमेश्वर ने हमको एकत्रित किया है. In His eternal plan. और उसकी उस अनंत काल योजना. He has called us. उसने हमको बुलाया. And He began to reveal Himself to us. और वो अपने आप को हम पर प्रकट करने लगा. Secondly. दूसरी बात. His call is a progressive call. और उसका बुलावा एक उन्नति देने वाला बुलावा. It's a progressive call in our lives. और वो हमारे जीवन में एक उन्नति देने वाला बुलावा. You know, when you are called by God. और आप जानते हैं जब आप परमेश्वर. You do not know all about Him or you do not know all about His plans over your life. और आप उसके विषय में या उसकी योजनाओं के विषय में जो आपके जीवन के लिए हैं कुछ सारी जानकारी नहीं प्राप्त. You know, the call of God becomes clear to us progressively. और परमेश्वर का बुलावा हमारे सामने स्पष्ट रूप से धीरे धीरे उन्नति करते. Now I know that one man does not take PhD in physics overnight. और मैं ये जानता हूँ कि एक व्यक्ति फिजिक्स के अंदर PhD एक ही रात में नहीं कर सकता. It's not possible. और ऐसा संभव नहीं. Progressively.
और धीरे धीरे उन्नति करते हुए. Even so, our life in God, our calling in God, our knowledge about God is a progressive thing from the presence of God. और इसी प्रकार से हमारी जानकारी परमेश्वर के अंदर, हमारा जीवन परमेश्वर के अंदर और उसकी योजना के अंदर धीरे-धीरे उन्नति करता है. When we look at the life of Abraham, और जब हम अब्राहम के जीवन को देखते हैं, we know that his calling in his life was made known to him progressively. और हम जानते हैं कि उसका बुलावा परमेश्वर का अब्राहम के जीवन में उसको धीरे धीरे मिला, प्रोग्रेसिवली और धीरे धीरे उन्नति करते हुए. First he was told to leave his people. और सबसे पहले उसे कहा गया कि अपने लोगों को छोड़ दे, योर नेशन, योर पीपल, योर किंगडम, अपने राष्ट्र को, अपने लोगों को, अपने राज्य को, लीव एवरीथिंग और हर एक चीज को, एंड गो टू दैट प्लेस आई शो टू यू, और उस स्थान में चला जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा. इट वॉज नॉट एट ऑल क्लियर फॉर अब्राहम, और अब्राहम के लिए स्पष्ट रूप से नहीं. बट एज अब्राहम बिगन टू फॉलो द लॉर्ड, और लेकिन जैसे जैसे अब्राहम परमेश्वर के पीछे चलने लगा, he began to have a greater understanding, a progressive revelation of God and the calling of God upon his life. और वो तब परमेश्वर के उस महान बुलावे को और उसकी योजना को अपने जीवन में धीरे धीरे समझने लगा. So let me tell our brothers who are have just begun in God. और इसलिए वो भाई लोग जिन्होंने अभी परमेश्वर में आरंभ किया, you know, we do not have a knowledge all about God right now. और इस समय हमारे पास परमेश्वर की सारी जानकारी नहीं. Neither do we have all the understanding about the calling of God. और ना ही परमेश्वर के बुलावे की पूरी समझ हमें है. But when you are obedient to the voice of God, और लेकिन जब आप परमेश्वर की आवाज के आज्ञाकारी रहते हैं, God will reveal himself progressively to us. तो धीरे-धीरे उन्नति करते हुए परमेश्वर progressively अपने आप को प्रकट करेगा. He will unfold his calling towards you. और उसके बुलावे को जो आपके लिए है वो धीरे-धीरे खोलता जाएगा. You know, you cannot say to God, now give me a revelation about you in a capsule. और आप ये नहीं कह सकते कि कैप्सूल के अंदर परमेश्वर अपनी पूरी प्रकाशन को तो मुझे दे दे. Possible. और ऐसा संभव नहीं. God doesn't do that way. और परमेश्वर ऐसा नहीं करता. Modern man wishes to have it that way. और ना ही कोई मनुष्य इस प्रकार से प्राप्त कर सकता है. Four things about God. और परमेश्वर के विषय में चार चीजें. Ten things about righteousness. और दस चीजें धार्मिकता. Man likes to have everything in tabulated form today. और मनुष्य जो है इस प्रकार से सारी चीजों को प्राप्त करना चाहता है. I want to tell you one thing. और लेकिन एक चीज मैं कहना चाहता हूँ. God will reveal himself progressively to those who are hungering after him. और वो जो कि परमेश्वर के भूखे और प्यासे हैं, परमेश्वर उनको धीरे धीरे अपने आप को प्रकट करेगा. When we look at the life of Jeremiah, और जब यरमिया के जीवन को हम देखते हैं, we know that God began to reveal himself and the call of God upon him, you know, progressively to Jeremiah. और हम देखते हैं कि परमेश्वर ने यरमिया के ऊपर अपने आप को धीरे धीरे और उस बुलावे को धीरे धीरे प्रकट किया. We can see that in all the people whom God has chosen for his purposes. और हम देखते हैं उन सारे लोगों को जो परमेश्वर ने अपनी योजनाओं के लिए चुने थे. Now we got to hold fast to that which we have known about him. और जो कुछ भी हमने उसके विषय में जानकारी प्राप्त कर ली है, हम उसको पकड़े रहें. We got to hold on to him. और उसके ऊपर हम पकड़े रहें. We got to hold on to that which God has revealed to us. और वो सब बातें जो परमेश्वर ने हम पर प्रकट की हैं. When we hold on to that, और जब हम उसे पकड़े रहेंगे, then God will reveal more unto us. तब परमेश्वर और अधिक अपने आप को प्रकट करेगा. Now we got to be obedient. और हमने आज्ञाकारी होना है. That we may receive a progressive revelation of him and his calling upon our lives. ताकि हम उसके उस लगातार उन्नति करने वाली जानकारी को और बुलावे को अपने जीवन में पा सके. You know, sometimes he speaks in the beginning in general terms to us. और कई बार वो शुरू में आम रीति से हमसे बात करने लगता. But afterwards, और लेकिन बाद as we continue to hear him, जब हम लगातार उसको सुनने लगते हैं, he becomes more specific and specific towards you. और फिर वो हमसे विशेष रूप से अलग बात करना चाहते. When you look at the life of Abraham, और जब हम अब्राहम के जीवन को we see very clearly, और हम स्पष्ट रूप से देखते हैं, you know, in the beginning things were much better. और शुरुआत में चीजें बहुत अच्छी लगी. But afterwards, और लेकिन बाद में we see that his life was becoming really hard. और हम देखते हैं कि उसका जीवन बड़ा कठिन होता चला गया. I tell you, the Lord, the more he revealed about himself to Abraham, the more pressure Abraham began to feel. और मैं ये कहना चाहता हूँ कि जितना परमेश्वर ने अपने आप को अब्राहम पर प्रकट किया, उतना ज्यादा दबाव अब्राहम के जीवन में आता चला गया. Though he began to see, अब वो देखने लगा. He began to experience, और उसको अनुभव करने लगा. Know the greatness of this God in his life, और इस परमेश्वर की महानता को अपने जीवन में.
So even so in our lives, और इसी प्रकार से हमारे जीवन में, as we progress in God, और जब हम परमेश्वर में उन्नति करते हैं, we will begin to see the pressures upon us. तो हम देखेंगे कि हमारे जीवन में दबाव आता जा रहा है. You know, we will begin to see Him in a new way. और हम उसको एक नए रूप में देखने लगेंगे. Because He will begin to reveal Himself more and more unto us. क्योंकि वो हमें अपने आप को हम पर ज्यादा ज्यादा प्रकट करने लगेगा. एंड दिस कॉल ऑफ गॉड इज गिवन अन टू अस बाय रेवलेशन. और ये बुलावा परमेश्वर का जो है प्रकाशन के द्वारा हमें दिया गया. फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज एन इटर्नल कॉल. और सबसे पहले ये अनंत काल बुलावा है. इट इज अ प्रोग्रेसिव कॉल. और ये उन्नति करने वाला एक बुलावा है. एंड इट इज बाय रेवलेशन दैट कम्स टू अस. और ये प्रकाशन के द्वारा हम तक पहुंचता है. द कॉल ऑफ गॉड डस नॉट कम टू अस बाय रीजनिंग विद आवर माइंड. और परमेश्वर का बुलावा अपने मस्तिष्क में सोचने से विचार करने से प्राप्त नहीं होता. But it comes to us by revelation. और लेकिन ये परमेश्वर के प्रकाशन से प्राप्त होता है. It comes by revelation. और प्रकाशन से प्राप्त होता है. The call of God does not come to us by human reasoning, but the call of God comes to us by revelation. और ये परमेश्वर का बुलावा मनुष्य के सोच विचारों से हमें प्राप्त नहीं होता, लेकिन परमेश्वर के प्रकाशन से होता है. And as we walk in that revelation, और जब हम उसके उस प्रकाशन में चलते हैं, God reveals more about this call to us. और तब परमेश्वर इस बुलावे को और भी ज्यादा स्पष्ट रूप से हमें दिखाता है. You know, the scripture says in Proverbs chapter 4 and verse 18, we all know that. Let us read that. नीति वचन 4 और 18 में हम जानते हैं. Praise God. The path of the just is like a shining light which shines and shines until the noonday, perfect day. और धर्मी जन का मार्ग जो है वो चमकता जाता है, दोपहर तक ही वो चमकता जाता. Praise God. The way of the Lord is known as the path of the Lord. और परमेश्वर का मार्ग जो है उसके मार्ग दर्शाता है. And you know, we all, everyone who wants to follow the Lamb, we have been called to walk in this path of the Lord. और हम में से हर एक जन जो कि उस मेमने के पीछे चलना चाहता है, उसको इस परमेश्वर के मार्ग में बुलाया जाता है. The scripture says the path of the just. और वचन कहता है कि उस धर्मी जन का मार्ग is like a shining light. और वो एक ऐसी चमकने वाली ज्योति की नाई which है, shines and shines until the perfect day. और वो उस सिद्ध किए हुए दिन तक चमकता ही चला जाता है. Now what's the meaning of that? उसका अर्थ क्या है? Stella, what's the meaning of that? उसका मतलब क्या है? Shining and shining. जो कि चमकता ही चला जाता है. Progressive, right? Praise God. It's a progressive thing, shining and shining. और ये चमकता ही चला जाता है. It is not like, you know, उन्नति देने वाली shining and dipping and shining and dipping. It's not like, but it says shining and shining. और ऐसा नहीं कि चमकता फिर धीमा हो जाता है, लेकिन ये चमकता ही चला जाता है लगातार. Do you agree with me? Praise God. Now there are so many people. और बहुत से लोग हैं. They are like, you know, this Desu voltage. और जो कि देशु की वोल्टेज की तरह है, एकदम ब्राइट. और कभी कभी एकदम चमकने लगते हैं, पर एकदम स्मॉल. और फिर एकदम धीमे हो जाते हैं, अगेन ब्राइट. और फिर तेज हो जाते हैं, अगेन. और फिर धीमे. एंड आफ्टरवर्ड्स, और बाद में चला गया. द लॉर्ड डजंट वांट अस टू बी लाइक दैट. और परमेश्वर नहीं चाहता कि हम ऐसे हों. द पाथ ऑफ द जस्ट, और धर्मी जन का मार्ग. गॉड वांट्स अस टू बी प्रोग्रेसिंग इन दिस लाइट. और परमेश्वर चाहता है कि इस प्रकाश में हम उन्नति करते चले जाएं. Now that would talk to me personally in my own life that every step in this path is important. और वो मेरे व्यक्तिगत जीवन में मुझसे बात करता है कि मेरा हर एक कदम इस मार्ग में बहुत ही महत्व रखता है. Do you agree that? क्या आप इससे सहमत हैं? The path of the just is like a shining light which increases until the noonday, perfect day. That talks to me that every step of the just man is very important. और धर्मी जन का मार्ग जो है वो उस सिद्ध किए हुए दिन तक चमकता चला जाता है, जिसका मतलब यह है कि उस धर्मी जन का हर एक कदम इस मार्ग में उन्नतिदायक है और वो चमकता जाता. Now that noonday talks about the ultimate goal of the righteous. और वो दोपहर का समय दर्शाता है कि उस धर्मी जन का अंतिम चिन्ह जहां उसने पहुंचना है. अल्टीमेट गोल एंड पर्पस ऑफ गॉड.
और परमेश्वर की वो अंतिम योजना जो उस धर्मी जन के लिए And है। So for me, I have to be very careful that I always make sure that I walk towards that goal and do not go in circles in my life. और इसलिए मैंने इस चीज को देखना है कि परमेश्वर के इस मार्ग में मैं सीधा उस चिन्ह तक पहुंचूं और दायरों में चक्कर खाता ना फिरूं। We have been called to walk straight in the straight path. और हमें बुलाया गया है कि सीधे मार्ग में हम सीधे चलें। We have to walk each step obediently to the voice of the Holy Spirit. और हमने हर एक कदम पवित्र आत्मा की अगुवाई में उठाना है। That is what it says. और यही कहा the गया है। The path of the just is like a shining light. और उस धर्मी जन का मार्ग जो है वो चमकती हुई ज्योति की राह है। That would talk to me that in my everyday personal life I have to make sure that I take a step towards that perfect day and a perfect will of God and that completion of God's purposes and not to deviate from that. और मैंने ये अपने जीवन में देखना है कि मैं इस मार्ग में परमेश्वर के उस सिद्ध किए हुए चिन्ह तक उस मार्ग तक मैं पहुंच जाऊं yes. और हर कदम मेरा उसी की अगुवाई में चलता जाए। You know, God wants us to know this for sure this day. और परमेश्वर चाहता है कि हम इस चीज का आज पूरा विश्वास Everyone who feels that you have been called to follow the Lamb, we have been called to walk in the path of the just. और हर एक वो जन जो के परमेश्वर के मेमने के पीछे चलना चाहता है right. हमें बुलावा ये है कि उस धर्मी जन के मार्ग में हम चलें। And every decision that you make in your life, और हर एक वो निर्णय जो कि आप अपने जीवन में करते हैं, we have to make sure that that step is going to take you further onto that perfect light in your life. और हमने इस चीज को देख लेना है कि वो कदम जो है मेरे को आगे उस परिपूर्णता तक मेरे को पहुंचाता है। I am not to take a step, you know, away from God's perfect. और मैंने कोई कदम परमेश्वर के उस सिद्ध किए हुए However grand the idea may be. और चाहे वो विचार कितना ही सुंदर However wonderful the thing may be. और चाहे वो चीज कितनी अद्भुत या However convincing the matter may be. और चाहे वो मामला कितना ही तसल्लीदायक हो। I want to tell us one thing. और एक चीज मैं कहना चाहता हूं। You know, if you are one who follows the Lamb, you cannot deviate from the light that God has given to your feet. और अगर आप ऐसे जन हैं जो कि उस मेमने के पीछे चलते हैं तो तब आप परमेश्वर की इस ज्योति को छोड़कर जो कि आपके कदमों के लिए उसने दी है What is और हटने the psalm is saying in Psalm 119? और भजन संहिता का लिखने वाला 100 Thy word is what? क्या लिखता है Lamp unto my feet and a light unto my path, praise God. और तेरा वचन And the light of the just, you know the path of the just, it gets shining and shining until the perfect day. और वो धर्मी जन का मार्ग जो है वो उस सिद्ध किए हुए दिन तक चमकता ही चला जाता है। Beloved, there are people today who go after their own wills. और ऐसे लोग भी हैं जो कि अपनी इच्छा के अनुसार चलते हैं। They are not walking therefore in light. और इसलिए वो उस प्रकाश में नहीं चलते। The Bible says. और बाइबल कहती है। The word of God is the light. और परमेश्वर का वचन वो ज्योति The word of God is going to be the lamp for us. और परमेश्वर का वचन हमारे लिए वो ज्योति बनेगा। And we are to walk in the light of that word God has revealed unto us. और हमें उस प्रकाश में चलना है जो कि उसकी वचन की रोशनी में उसने हम पर प्रकट किया है। If you and I have been called to be follower of the lamb, we got to walk in the path of the just. Which will lead us and take us unto those ultimate goal in Christ Jesus. और अगर आप और मैं उस मेमने के पीछे चलने के इच्छुक हैं, तो हमने उस मार्ग में चलना है, जो के उस चिन्ह तक अंतिम दिन तक परमेश्वर की योजना में पहुंचाए। And do you know the Father, the Son, and the Holy Spirit, all the three of them, the Triune God, the Omnipotent God, they are working towards this purpose in your life. और मैं ये कहना चाहता हूं कि पिता पुत्र और पवित्र आत्मा जो के विजयी परमेश्वर है और जो के सर्वशक्तिमान परमेश्वर है उसकी योजना आपके जीवन में यही है। It is his desire that you will progress in this path and follow the Lamb. और ये उसकी इच्छा है कि आप इस मार्ग में उन्नति करते हुए चले जाएं और उस मेमने के पीछे चलें। This call of God comes from him. और ये परमेश्वर का बुलावा उसी से आता है। And we are to walk in this call of God. और हमने परमेश्वर के इस बुलावे में चलना है। As the Lord gives us more light, more word. और जैसे कि परमेश्वर प्रभु हमें और प्रकाश देता है।
I want to tell us one thing. और एक चीज मैं कहना चाहता हूँ. I feel that several of us are going to be broken in the coming days. और मेरा विश्वास है और महसूस करता हूँ कि आने वाले दिनों में कई हम में से तोड़े जाएंगे. God is going to break many of us. और परमेश्वर हम में से बहुतों को तोड़ेगा. That is negative, isn't it? और वो एक नकार की बात है.